Right. So when we start with application of derivatives, right, this is something जहाँ आपको जो आपने पढ़ रखा है अलग अलग तरह की differentiation पढ़ रखी है parametric form, implicit, explicit, सबको आपको derive करना आता है, second derivative करना आता है, सब कुछ आता है आपको, right? You know everything about differentiation, the basics of differentiation. Now it is time when you learn the more interesting aspect, where do you use and how do you use? ठीक है? So application of derivatives में जो सबसे पहला chapter आप करने जा रहे हैं, that is rate of change of a quantity. हालांकि for the year 2021 board से इस particular चीज को हटा दिया गया, CBSE board से, ठीक है? But we'll be doing everything, okay? Then you have linear approximations. Then you have tangents and normal to a curve, increasing and decreasing functions, maximum and minimum values. This is also called maxima and minima. ठीक है? इसमें एक और चीज होती है local maxima and local minima, and absolute maxima and absolute minima. Okay, so this is what we are going to study in application of derivatives. So global absolute hota hai. Absolute or global ek hi baat hoti hai. Okay, so yahan pe tumne abhi tak jitni bhi cheeze differentiation ke bare mein padhi hain wo sab tumhe yahan pe use karne ka mauka milega, right? Tum kuch usme bahut sare real life ke examples bhi dekhoge, theek hai? Jo aksar hum log janna chahte hain, bhai hum ye topic padhte kyun hain, you will get the answer of that question in a very nice way. Theek hai? Some of you will understand at some of the places कि हाँ इसको तो ऐसे use कर सकते हैं और कुछ ऐसे भी questions दिखेंगे तुम्हें जो तुम्हें बाद में realize होगा कि अच्छा हाँ इसकी use ऐसे आती है ठीक है फिलहाल तुम्हें जहाँ भी जो भी चीज problem हो I'm always there to help you out with everything and anything okay तो आओ दिमाग की बत्ती जलाते हैं देखते हैं हमारे पास क्या-क्या है right इस topic में application of derivatives में we'll start today इस lecture में हम लोग सारा focus rate of change of quantity पे रखेंगे ठीक है हमारा सारा फोकस इस पे होगा और देखते हैं क्या है एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन मैंने लिया है जस्ट टू स्टार्ट ठीक है जनरली रेट ऑफ चेंज में बिफोर आई कम टू दिस क्वेश्चन दो तरह की बातें मैं आपसे करूंगा ठीक है रेट ऑफ चेंज में आपको दो टाइप के क्वेश्चंस मिलेंगे ठीक है यू विल गेट टू टाइप ऑफ क्वेश्चंस एक व्हेन यू आर फाइंडिंग अ रेट ऑफ चेंज विद रिस्पेक्ट टू समथिंग फॉर एग्जाम्पल लेट्स से यू आर टॉकिंग ऑफ वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर What is volume of a sphere, children? It is 4/3 pi r cube. ठीक है? और आपसे first type में इन्होंने पूछा कि बताओ, what is the rate of change of volume with respect to the radius? What is the rate of change of volume with respect to the radius? That means what are they asking you? They're asking you what is dv over dr, and you certainly know it is 4 pi r square. Right? That is one type. You are going to get only two kind of questions. This is first type. Okay? This is the first type. जिसमें आपसे बहुत easy सी चीज पूछ रहे हैं कि यहाँ बताओ भी अगर तुम्हारे पास कोई sphere है, कोई balloon है, right? कुछ भी ऐसा है और आपसे कह रहे हैं कि बताइए कि अगर उसका volume ये होता है, तो बताओ what is the rate of change of volume with respect to radius? तो बहुत easily तुमने क्या किया? dv by dr calculate कर दिया. This is the rate of change. हाँ? इसमें कई बार कुछ ऐसे questions भी तुम्हें मिलेंगे जब बोलेंगे बताओ what is dv by dr when let's say radius is 4 units to kuch khas nahi karna hai in that case you will simply substitute the value of r is equal to 4 and that would be what 64 pi that would be what 64 pi centimeter square theek hai centimeter square because dv over dr units ka bhi dhyan rakhna hai tumhe v is what centimeter cube ya yeah, unit cube keh lo because unit likha hai to centimeter cube hame nahi likhna chahiye तो यूनिट स्क्वायर लिख देना चाहिए ठीक है इस तरीके से 64 पाई यूनिट स्क्वायर हम लोगों ने यहाँ पे रखा अब सपोज करो कई बार जो और थोड़े प्रैक्टिकल एग्जांपल्स होते हैं जैसे आपको इसी क्वेश्चन में इन्होंने दे दिया दैट अ बलून इज बीइंग यू नो इट इज पम्प्ड द एयर इज पम्प्ड इनसाइड द बलून एंड द वॉल्यूम इज इंक्रीजिंग एंड इफ यू नो दैट द रेट ऑफ चेंज ऑफ रेडियस rate of change of radius is 2 units per second it is 2 units per second find out at what rate the volume is changing that means you are supposed to find what you are supposed to find what is dv by dt to balloon mein aap balloon ka shape kaisa lete ho you take it spherical theek hai balloon ko hum log generally spherical hi lete hain agar usme koi special shape nahi de rakha hai ki yes it is a conical balloon it's a cylindrical balloon agar kuch aisa nahi de rakha to aap usko hamesha spherical balloon hi loge theek hai तो सपोज करो अगर ऐसा इन्होंने कोई क्वेश्चन दिया तो आप शुरुआत कहाँ से करेंगे आप उस इक्वेशन से शुरू करेंगे जो आपने क्लास 9-10 में मेरे ख्याल से ये सब चीजें तुमने मेंसुरेशन में क्लास 9-10 में पढ़ी होंगी
ठीक है। अब इसमें क्या है, क्या तुम्हें ये वाली चीज आती है? सर्टेनली आती है बेटा, तुमने विद रिस्पेक्ट टू अ थर्ड वेरिएबल भी डिफरेंशिएट करना सीखा है ना। मैं क्या करूंगा, आई विल डिफरेंशिएट बोथ साइड विद रिस्पेक्ट टू व्हाट, टी। सो व्हाट विल बी द लेफ्ट हैंड साइड, दैट विल बी डीवी ओवर डीटी, एंड राइट हैंड साइड विल बी व्हाट, 4/3 आर क्यूब की डिफरेंशिएशन कितनी हो जाएगी, 3r2। और साथ में मेरे पास कौन सा टर्म आएगा बेटा, dr/dt, राइट। दैट इज हाउ वी डू दैट, ठीक है। आपको क्या चाहिए, आपको dv/dt चाहिए। क्या dr/dt हमारे पास है? सर्टेनली है, द रेडियस इज इंक्रीजिंग, दैट इज व्हाट दे हैव सेड, ओके। तो इसका फाइनल आंसर आप क्या देंगे, आप इसका आंसर देंगे, अच्छा इसमें रेडियस भी दी होनी चाहिए थी। जैसे सपोज करो तुम्हें रेडियस दे दिया इन्होंने, द रेडियस इज 3 यूनिट्स, लेट्स से द रेडियस इज व्हाट, इट इज 3 यूनिट्स, तो व्हाट विल बी द आंसर, आप इसमें क्या बोलोगे, 4/3, बल्कि ये वाला 3 और ये वाला 3 कैंसिल कर दो, लेट इट बी ओनली 4π, ठीक है, लेट इट बी ओनली 4π r2, r2 कितना हो जाएगा 9, 3 का स्क्वायर, एंड dr/dt इज व्हाट, इट इज 2, सो व्हाट इज गोइंग टू बी द आंसर, इट इज 8 × 9 व्हिच इज 72π, एंड व्हाट इज द यूनिट, it is going to be unit cube per second. आपसे पूछा था what is the speed of change in volume, right, what is the rate of change of volume, so it is certainly what, 72π unit cube per second, ठीक है। now यहाँ पे एक चीज और मैं discuss करना चाहूंगा, जैसे ये 72π है, the sign is what, the sign is positive, कई बार आप देखेंगे यहाँ पे sign negative भी तुम्हें मिलेगा, तो positive और negative sign का significance होता है बच्चों, क्या सिग्निफिकेंस होता है, द पॉजिटिव साइन शोज दैट द क्वांटिटी इज इंक्रीजिंग एंड द नेगेटिव साइन शोज दैट द क्वांटिटी इज डिक्रीजिंग, ओके। तो आप इन छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखेंगे, ओके। इफ देयर इज एनी डाउट टिल दिस पॉइंट, समृद्धि योर हैंड इज अप, इफ यू वांट टू आस्क समथिंग बेटा यू कैन। सो व्हाई डिड वी राइट द यूनिट टू बी क्यूबिक, सर dv/dt हमने ऊपर वाले में तो बिकॉज़ स्क्वायर कर दिया था ना, यूनिट स्क्वायर, बिल्कुल, वहां dv/dt नहीं था बेटा, यहां dv/dr था, जो आपका वॉल्यूम होता है उसकी यूनिट होती है यूनिट क्यूब, और जो रेडियस होता है उसकी उसकी यूनिट होती है आर। तो डायमेंशनल एनालिसिस तुम लोगों ने फिजिक्स में जरूर से पढ़ा होगा, वहां तुमने देखा होगा अगर ये ऊपर वाला एल क्यूब है और नीचे वाला एल है, तो अल्टीमेटली तुम्हारे पास कौन सी डायमेंशनल एनालिसिस पढ़ा है ना बेटा फिजिक्स में, तो ये इसमें तुम्हारे पास क्या बच गया, यहाँ पे इट इज यूनिट स्क्वायर, बट इन दिस केस इट इज dv/dt, राइट। तो v इज व्हाट, v इज एल क्यूब एंड t इज t, तो ये इसका यूनिट क्या होगा, दैट विल बी एल क्यूब टी इनवर्स, यस और नो, यस सर, ठीक है, दैट इज व्हाई, आई होप दैट इज क्लियर, यस सर, ओके। तो यहाँ पे देखो ये प्लस और माइनस साइन की भी सिग्निफिकेंस होती है, प्लस साइन जब कभी भी है दैट विल इंप्लाई, दैट विल टेल यू, दैट विल हिंट यू दैट यस इट इज इंक्रीजिंग, एंड व्हेनेवर देयर इज अ माइनस साइन दैट विल टेल यू दैट इट इज डिक्रीजिंग। तो ये तुम्हें मेनली दो तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे, व्हेन यू हैव टू डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू द वेरिएबल, व्हेन यू हैव टू डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू द टाइम। एक और बेसिक एप्लीकेशन तुम्हें बताता हूँ, राइट, एक और बेसिक एप्लीकेशन बताता हूँ, इफ यू वांट टू टेक अ स्क्रीनशॉट यू कैन, आई विल वेट फॉर अ मोमेंट, आई इरेज दिस एंड आई विल टेल यू वन मोर एग्जांपल बिफोर आई गिव यू, बिफोर आई सॉल्व दिस क्वेश्चन ऑन द स्क्रीन, आई विल गिव यू वन मोर बेसिक एग्जांपल, ओके। सो लेट्स टॉक ऑफ वन मोर बेसिक एग्जांपल, जैसे एक बहुत बेसिक एग्जांपल लेते हैं, सपोज करो तुम लोगों ने फिजिक्स तो पढ़ रखी है 9th-10th में, राइट, वन ऑफ यू इज अ कॉमर्स स्टूडेंट, बट आई एम श्योर 9th-10th तक तो आपने सबने फिजिक्स पढ़ रखी है, तो आपने वहाँ पे पढ़ा होगा कि जो डिस्टेंस होता है, राइट, उसको हम लोग कई बार अलग अलग इक्वेशन से लेते हैं, राइट, लेट्स से डिस्टेंस इज अ फंक्शन ऑफ एक्स, डिस्टेंस इज अ फंक्शन ऑफ एक्स, ठीक है, एस डिनोट्स व्हाट, एस इज द वेरिएबल जो डिस्टेंस को डिनोट कर रहा है, ठीक है, एंड लेट्स से दिस इज 3x² एंड प्लस 5, ठीक है, ये मेरे पास क्या बता रहा है, ये डिस्टेंस बता रहा है, दिस इज डिस्टेंस, ओके। और हमें मालूम है कि भाई अगर मतलब बेसिक बातें तो हम लोग जानते हैं ना, क्या अगर ये डिस्टेंस है तो हम लोग जानते हैं, राइट, डिस्टेंस चलो इसको डी ले लो, ज़्यादा अच्छा लगेगा तुम्हें, हालांकि एस भी एक स्टैंडर्ड डिनोशन होती है, बट तुम चलो इसको डी ले लो, लेट से इट इज कैपिटल डी, ठीक है, लेट से दिस फंक्शन इज कैपिटल डी फॉर डिस्टेंस। तो आपको पता है कि अगर मैं एक घंटे में 25 किलोमीटर्स ट्रैवल करता हूँ, राइट, तो जो हमारे पास स्पीड होती है वो हम कैसे देखते हैं, एक घंटे में मैंने 25 किलोमीटर्स कवर करा है तो व्हाट इज माय स्पीड, इट इज 25 किलोमीटर पर आवर। नाउ व्हाट स्पीड इज दिस, ये फिजिक्स वाले बच्चों को थोड़ा ज्यादा ध्यान से सुनना है, राइट, और बाकी बच्चों को भी सुनना है, बिकॉज ये सब ऐसे क्वेश्चंस तुम्हें यहाँ मैथ्स में ही मिलेंगे, ठीक है।
तो ये जो तुम्हारी स्पीड तुमने कैलकुलेट की है ये क्या है, दिस इज द एवरेज स्पीड फॉर वन आवर, दिस व्हाट, दिस इज द एवरेज स्पीड इन दिस आवर, इस एक घंटे में। बट अगर तुम्हें किसी पार्टिकुलर मोमेंट पे स्पीड निकालना है, राइट, इसको तुम लोग क्या कहते हो, इंस्टेंटेनियस स्पीड, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, इंस्टेंटेनियस स्पीड, राइट, उस पार्टिकुलर इंस्टेंट पे जो तुम्हारी स्पीड होगी, दैट इज हाउ यू कैलकुलेट। तो उसमें आप क्या करते हैं, अगर ये तुम्हारे पास डिस्टेंस है तो इस डिस्टेंस को, राइट, यू डू डी बाई डी ऑफ डी टी, आप इस डिस्टेंस को विद रिस्पेक्ट टू टाइम डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है। और यहाँ से जो चीज मुझे मिलती है वो क्या मिलती है, मुझे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी मिलती है, इंस्टेंटेनियस स्पीड मिलती है, ठीक है। अब देखो, जैसे अगर मैं इस पार्टिकुलर क्वेश्चन पे आता हूँ, ठीक है, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, अगर मुझे एक्सेलरेशन चाहिए होता है तो क्या करूंगा, मैं इसको फर्दर एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट कर दूंगा, आई विल गेट व्हाट, आई विल गेट इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन, वेलोसिटी को फर्दर एक्सेलरेट आप डिफरेंशिएट कर दो विद रिस्पेक्ट टू टाइम, यू गेट इंस्टेंटेनियस। तो दो चीजें होती है ना, एक होती है ड्यूरिंग अ ड्यूरेशन, एक घंटे में मैंने 25 किलोमीटर कवर किया, पूरा एक घंटे की मेरी स्पीड कितनी है, 25 किलोमीटर पर आवर। बट बोलते हैं भाई, जब तुमने शुरू किया था उससे 25th सेकंड में तुम्हारी स्पीड कितनी थी, दैट मींस दे आर आस्किंग द स्पीड एट अ पर्टिकुलर इंस्टेंट, सो एट दैट टाइम यू नीड टू रियलाइज कि हाँ भाई क्या चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ ये जो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में इस तरह के कॉम्प्लिकेटेड केसेस वेयर यू हैव टू फाइंड इंस्टेंटेनियस चेंज इन समथिंग विद रिस्पेक्ट टू टाइम और विद रिस्पेक्ट टू अ सर्टेन क्वांटिटी, यू आर, यू विल बी एबल टू कैलकुलेट ऑल दैट, राइट। नाउ लेट मी कम टू दिस क्वेश्चन व्हिच इज द क्वेश्चन ऑन द स्क्रीन, राइट, सो दैट एक दो एग्जाम्पल्स करते हैं, है ना। यही दो तरह के क्वेश्चन तुम्हें मिलने वाले, ठीक है। आर डी शर्मा में एक्सरसाइज 13.1 और 13.2 दो एक्सरसाइजेस दे रखे हैं। पहली एक्सरसाइज में आपको शायद विद रिस्पेक्ट टू टी वाले क्वेश्चंस कम मिलेंगे और विद रिस्पेक्ट टू द डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू द वेरिएबल आपको ज्यादा मिलेगा, बट सेकंड में आपको टाइम वाले मिलेंगे, ठीक है। चलो देखो, जैसे सपोज करो मैं ये एक क्वेश्चन लेता हूँ, क्या कह रहे हैं, फॉर द कर्व दिस इफेक्ट्स इंक्रीजेस एट द रेट ऑफ 2 यूनिट पर सेकेंड। ध्यान से देखो, जो भी चीज दे रखी है उसको आप अलग से मेंशन कर लो, ठीक है। गिवन डेटा, व्हाट इज दिस, इट इज 2 यूनिट्स पर सेकेंड, ठीक है। व्हेन इट इज पर सेकेंड, आई अंडरस्टैंड इट इज, दे आर टॉकिंग ऑफ dx by dt, राइट, क्वाइट ऑब्वियस, अब यहां सेकेंड है तो ये dx by dt है, x इज इंक्रीजिंग सो इट इज पॉजिटिव साइन, अगर इन्होंने बोला होता x इज डिक्रीजिंग तो मैं यहां -2 रखता हूं। Then how fast is the slope of the curve changing? Slope of the curve, इस curve का slope कैसे change होगा ये तुम्हें बताना है। मैंने differentiation की पहली class जब ली थी तो मैंने तुम्हें बताया था कि slope होता क्या है किसी भी curve को, कोई भी curve कैसा भी, right? जब कभी भी मैं उसका dy by dx निकालता हूँ तो वहीं से हमें slope मिलता है। यानी अगर मैं इसका slope निकालूँ तो मैं क्या करूंगा, आई डिफरेंशिएट दिस फंक्शन विद रिस्पेक्ट टू एक्स एंड आई विल गेट व्हाट, 5 - 6x2। इज इट द आंसर? सर्टेनली नॉट। व्हाट आर दे आस्किंग, हाउ फास्ट इज द स्लोप चेंजिंग व्हेन एक्स इज 3, मतलब ये जो स्लोप है इसकी रेट ऑफ चेंज क्या है, मतलब इसको तुम किसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करने को कह रहे, टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करने को कह रहे, स्लोप किस रेट से चेंज हो रहा है, दैट इज व्हाट वी आर सपोज टू फाइंड। दैट मींस ये जो हमारे पास इक्वेशन ऑब्टेन हुआ है इसका हमें क्या करना है, डी बाई डी टी करना है। डिफरेंशिएशन ऑफ अ कांस्टेंट इज ऑलवेज जीरो, सो द फर्स्ट थिंग इज जीरो एंड द सेकंड थिंग, आई होप यू आर कंफर्टेबल, इट इज -12x एंड विद रिस्पेक्ट टू टी कर रहे हो तो साथ में तुम्हारे पास एक चीज और क्या आएगी बेटा, dx by dt एंड देन यू हैव द वैल्यूज, सर्टेनली यस, -12, व्हाट इज x, x इज 3. Do you have dx by dt? Yes, it is 2. What is that? It is -72. Right? The slope of the curve is changing at -72. Acha, isko kya bolna chahiye? Kya hum iska unit bol payenge kya? Haan, hume bolna to chahiye. To kya bol sakte hain? Ye x hai. Yaar, iska unit to mujhe kuch nahi samajh mein aa raha. Mujhe sirf itna samajh mein aa raha hai that the slope is changing at, the slope is decreasing at 72. Whatsoever unit per second, ठीक है? Because slope तो तुम्हारा ये है, right? So the slope is decreasing at the rate of 72 units. It is decreasing, or you say it is changing at -72. Whatever way you want to say, you can say. अगर आप बोल रहे हैं it is decreasing at 72, it is all the same. If it is changing at -72, it is all the same. Do you understand that, children?
Is it okay? Can you raise hand if it is okay? Quickly raise your hand so that we can proceed to better questions and better concepts, right? I always start with the most basic thing so that all of you are okay with that. Salman, samajh mein aa raha hai? Okay, fine. Yes, sir. Good. तुमने हैंड रेज नहीं किया था इसलिए मैंने तुम्हारा नाम लिया था स्पेशली. ओके, लेट्स मूव ऑन. सी चिल्ड्रन, जो आप क्वेश्चंस एग्जाम में और बुक में मोस्टली देखोगे, राइट, वो तुम्हें ज्यादातर क्वेश्चन इन तीन चार चीजों पे मिलेंगे. ये सब चीजें तुमने क्लास 9-10 में पढ़ रखी हैं, लेकिन फिर भी मैं एक बार एक 5 मिनट में क्विक रिविजन दे देता हूँ ताकि तुम्हें ये सब चीजें ध्यान रहे. सर्कल ये है ना, दिस इज योर सर्कल. दो चीजें तुमने इसके बारे में पढ़ी हैं बेटा. एरिया इज पाई आर स्क्वायर, जिसको याद है बड़ी अच्छी बात है. सर्कमफेरेंस इज 2πr, ठीक है. स्क्वायर और रेक्टेंगल ये सब चीजें मैं डिस्कस नहीं कर रहा, मुझे उम्मीद है वो सब तुम्हें आती होंगी. कोण की बात करते हैं, राइट. ये तुम्हारा क्या था, ये सर्कल था, इट वॉज सर्कल. स्टूडी में जब हम लोग सर्कल और स्फेयर ड्रॉ करते हैं तो दोनों एक जैसे ही दिखते हैं, ठीक है. इट इज 2D, इट हैज गॉट 2 dimensions, राइट. और ये जो नीचे जो तीनों चीजें हैं ये क्या है, तुम्हारी 3D है. तो अगर तुम कोन की बात कर रहे हो, इफ यू टॉक ऑफ कोन, कोन में क्या होता है, बल्कि कोन से पहले अगर मैं तुम्हें सिलेंडर बताऊं तो ज्यादा अच्छा रहेगा. ये देखो सिलेंडर, वो किचन वाला सिलेंडर नहीं है. सिलेंडर एक ज्योमेट्रिकल शेप है जो मैं बहुत अच्छा से ड्रॉ, बहुत अच्छे से ड्रॉ नहीं कर पा रहा हूँ, बट कुछ ऐसा सा होता है, एक पाइप की तरह, राइट. एक जैसा पाइप होता है ना, इलेक्ट्रिक फिटिंग जैसी होती है, राइट. रॉड जैसा होता है तुम्हारा, ट्यूबलाइट वाली रॉड. दैट शेप इज कॉल्ड अ सिलिंड्रिकल शेप, ठीक है. इसमें यू हैव अ रेडियस, दिस इज कॉल्ड रेडियस ऑफ द बेस, एंड दिस इज योर हाइट, ठीक है. इसमें भी दो तीन चीजें तुम्हारे काम की हैं. जैसे एक चीज होती है तुम्हारे पास लैटरल सरफेस एरिया, दिस इज आल्सो कॉल्ड कर्व्ड सरफेस एरिया. आई एम श्योर तुम में से कई लोगों को ये सब पता होगा, राइट. बट स्टिल मैं ये बेसिक्स जरूर से बताता हूँ ताकि किसी को भी नहीं पता है तो इन छोटी छोटी चीजों की वजह से उसे परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है. लैटरल सरफेस एरिया और कर्व्ड सरफेस एरिया इज व्हाट इट इज, 2πrh, वेयर आर इज द रेडियस ऑफ द बेस एंड h इज द हाइट. व्हेन यू टॉक ऑफ टोटल सरफेस एरिया, right, lateral surface area is this area, right. Lateral surface area is this area, ye wala jo area hai, ye jo round wala area hai na, theek hai. Jaise tum mera ye marker dekh pa rahe ho na, to lateral surface area iska ye wala area, theek hai. This area, this one is lateral surface area, the area that stands on the base, the area that stands on the base, that is your lateral surface area, theek hai. So that is 2πrh. Total surface area, isme area of the top and area of the bottom hum log add kar denge. एरिया ऑफ द टॉप दैट इज अ सर्कल, एग्जैक्टली रेडियस आर का एक सर्कल होता है, तो एरिया ऑफ सर्कल इज पाई आर स्क्वायर. पाई आर स्क्वायर ऊपर, पाई आर स्क्वायर नीचे, मतलब इसमें अगर मैं एल एस ए में अगर पाई आर 2πr² स्क्वायर एड कर दूँ तो आई गेट टोटल सर्फेस एरिया, दैट मीन्स 2πrh+r, ठीक है. दैट इज योर टोटल सर्फेस एरिया. ये सब चीज़ें तुम्हें जरूर पता होनी चाहिए. और अगर आप वॉल्यूम की बात करें, द वॉल्यूम इज पाई आर स्क्वायर h, that is your volume of any cylinder, ठीक है. अब कोन क्या है ना, मैंने क्यों यहाँ से कोन, पहले कोन क्यों बताया, मैंने सिलेंडर क्यों बताया, इसलिए बताया क्योंकि कोन जो है ना वो कहीं और से नहीं, वो सिलेंडर से ही बनता है, राइट. सिलेंडर में से अगर तुम इधर का 1/3 निकाल दो, और इधर का मैं डायग्राम बहुत अच्छा नहीं बना पा रहा हूँ, बट आई होप यू कैन अंडरस्टैंड. 1/3 तुमने यहाँ से बाहर निकाल दिया, 1/3 तुमने यहाँ से बाहर निकाल दिया, जो तुम्हारे पास चीज रह गई ना यही कोन है, और इसीलिए तुम देखते हो 1/3 ही रह गया, 2/3 तो चला गया. इसीलिए वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, एग्जैक्टली 1/3 ऑफ द सिलेंडर होता है. दैट मींस इट इज पाई आर स्क्वायर एच ओवर 3, दैट इज द रीजन, ओके. अब अगर मैं टोटल सरफेस एरिया और लैटरल सरफेस एरिया की बात करूं तो अब बहुत ज्यादा एक्सप्लेन तो नहीं कर पाऊंगा. तुम में से किसी को भी अगर ये सब समझना है तो अलग से मेरे से पूछ लेना, ये सब चीजें तुम 9-10 में पढ़ के आए हो, ठीक है. तो अगर आप पहले एल एस ए की बात करें, लैटरल सरफेस एरिया की, तो इट इज पाई आर एल. अब यहाँ पे एक चीज आ गई एल, जो आप में से कुछ लोगों को पता होंगी और कुछ लोग भूल गए होंगे, ठीक है. तो देखो भाई यहाँ पे भी वही रेडियस आ रहा है बिकॉज ये उसी कोन से निकल के आया है, और इसकी भी हाइट जो है ये एच है क्योंकि ये भी उसी कोन से निकल के आया है. बट ये नई चीज जो इसके 1/3 कटने की वजह से बनी है,
इसको हम लोग स्लैंट हाइट बोलते हैं, विच इज रिप्रेजेंटेड बाय एल. और ये जो रिलेशन होता है इनके बीच में, एल स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर, ये सारी चीजें तुम्हें अभी मिलने वाली हैं, ध्यान रखना. ठीक है, ये सब रिपीट करने के पीछे सिर्फ एक रीजन है कि ये सब कुछ तुम्हें अभी मिलने वाला है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में. ठीक है, ये बेसिक चीजें जो लोग भूल गए हैं प्लीज लिख लीजिएगा, आप ही के लिए ये सारी चीजें मैं रिपीट कर रहा हूँ. तो एल एस ए ये हो गया. अगर तुम इसमें टोटल सर्फेस एरिया की बात करो तो तुम्हारे पास यहाँ पे एक ही, यहाँ दो सर्फेसेस थे, यहाँ ऊपर टॉप तो एक पॉइंट है, तो तुम्हारे पास सिर्फ पाई आर स्क्वायर ऐड हो जाएगा इसमें, पाई आर एल में सिर्फ पाई आर स्क्वायर ऐड हो जाएगा. तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, पाई आर इंटू एल प्लस आर, दैट इज योर टोटल सर्फेस एरिया फॉर द कोन, दिस इज योर सिलेंडर, दैट वॉज योर सर्कल. एंड अगर मैं स्फेयर यहीं पे ड्रॉ करने की कोशिश करूँ तो स्फेयर तो बेटा जैसे तुम्हारा फुटबॉल होता है ना, मैं यहाँ बहुत अच्छा तो नहीं बना पाऊंगा, राइट, जैसे फुटबॉल होता है, बिकॉज 3D है. अब मैं इसको कैसे बनाऊँ यार 3D, पता नहीं, आई एम नॉट वेरी गुड विद ड्राइंग, आई एम नॉट वेरी गुड विद ड्राइंग. तो फुटबॉल समझ लो है ना, मतलब ये 3D है, राइट, इट्स अ स्फेयर. ओके, तो अब ये स्फेयर है, तो स्फेयर में तुम्हारे पास अगेन दो चीजें आएंगी आपके पास. ठीक है, यहाँ पे भी तुम्हारे पास टोटल सर्फेस एरिया आएगा और इसका वॉल्यूम आएगा. ठीक है, स्फेयर में आपके पास दो चीजें आएंगी, टोटल सर्फेस एरिया और इसका वॉल्यूम. आप पूछ सकते हो सर इसका जो कर्व सर्फेस एरिया है या फिर लैटरल सर्फेस एरिया वो आप क्यों नहीं बोल रहे हो, क्योंकि स्फेयर में कोई भी लैटरल सर्फेस एरिया नहीं होता है. देयर इज, आप किसी भी बुक को उठा के देखना, देयर इज नो लैटरल सर्फेस एरिया ऑफ एनी कर्व. आप बोलोगे सर क्यों नहीं होता है ये बताओ, तो यार ठीक है मैं तो तुम्हें हर चीज का रीजन दे ही देता हूँ, हालांकि इतना मुझे डिटेल में नहीं जाना चाहिए, बट चलो ठीक है, तुम्हारे तुम्हें से किसी के माइंड में ये चीज आ रही होगी. तो इसलिए नहीं होता है बेटा, कर्व सर्फेस एरिया और ये लैटरल सर्फेस एरिया वो एरिया होता है दैट स्टैंड्स ऑन अ बेस, जिस चीज का भी बेस है ना, जिस भी 3D डायग्राम का बेस है, राइट, उस बेस पे जो एरिया खड़ा होता है ना उसी को लैटरल सर्फेस एरिया कहते हैं. क्योंकि फुटबॉल का कोई बेस नहीं होता है, देयर इज नो डिफाइंड बेस ऑफ एनी फुटबॉल, दैट इज व्हाई देयर इज नो एरिया व्हिच इज स्टैंडिंग ऑन द कर्व, एंड दैट इज द रीजन as the base is not defined, the lateral surface area is also not defined. Okay, so what is the volume of for any sphere? It is 4/3 πr³. Likh lena bachcho. What is the total surface area? It is 4πr². That is your total surface area. Jab tum is sphere ko beech se cut kar do, right? To jo tumhare paas cheez aati hai usko kya bolte ho? Hemisphere. 3D diagram hai. तो इसका बेस कुछ ऐसा दिखेगा ना, कटोरे की तरह, जैसे तुम्हारे किचन में ऐसा कटोरा होता है, राइट, बाउल को अगर आप ऐसे पलट के रख दें तो दैट इज हाउ यू एन हॉलो स्फीयर, ऑलमोस्ट, नॉट एग्जैक्टली बट यस ऑलमोस्ट. तो यहाँ पे भी अब ये स्फीयर से ही निकल के आया है, जिसका रेडियस आर है तुम्हारे पास, राइट, रेडियस आर है. अब इस पे तुम्हारे पास बेस है तो सडनली इसका कर्व सर्फेस एरिया होता है. ठीक है, तो ध्यान रखना, हेमिस्फीयर में तुम्हारे पास कर्व सर्फेस एरिया होता है, कितना हो जाएगा, एग्जैक्टली इसका आधा, टोटल सर्फेस एरिया का आधा. What is that? 2πr² And what is your lateral surface area? Sorry, lateral surface area and curved surface area is all the same. What is your total surface area? You add the area of the base. What is the area of the base? It is πr². So, kitna ho jayega? 3πr². Okay? And what is the volume? Volume is just half of this. What was the volume? It was 4/3 πr³. Isko half karoge to kya reh jayega beta? 2/3 πr³. So with this basic things, right, we can move ahead with this topic. ठीक है, ये basic चीजें मैंने उम्मीद की है कि आपने जरूर से लिख ली होगी, right? जिन लोगों को ये सब चीजें miss हो गई थी उन्होंने जरूर से लिख ली होगी, और जिनको आता है बड़ी अच्छी बात है. ठीक है, let's proceed ahead. आइए देखते हैं अब क्या है हमारे पास. देखो एक और example है हमारे पास, ये है the rate of change of volume of a sphere with respect to surface area. इन्होंने क्या बोला, rate of change of volume with respect to surface area when the radius is 2 cm. हमें बताना है क्या होगा. ठीक है, हमें क्या क्या मालूम है इसके बारे में, पहले ये देखते हैं. हमें मालूम है कि जो वॉल्यूम होता है ना वो होता है 4/3 πr³. ओके, और हमें ये भी मालूम है कि जो सर्फेस एरिया होता है किसी भी स्फेयर का वो कितना होता है. सर्फेस एरिया मतलब टोटल सर्फेस एरिया, ठीक है, दैट इज 4πr², That is 4πr². ये सब चीजें हमने बेसिक अपने तैयार कर लिए. अब इन्होंने क्वेश्चन क्या पूछा है इस पे ध्यान दो. You have to find the rate of change of volume with respect to the surface area. तुम्हें करना क्या है? तुम्हें dv/ds बताना है. And when the radius is what? 2 cm. तो तुमने क्या ऐसे क्वेश्चंस किए? बिल्कुल किए हैं बेटा. क्या करते थे इसमें हम लोग? dv/dr कैलकुलेट करते थे. कितना हो जाएगा? 4πr²
यहाँ क्या करेंगे बेटा, विल कैलकुलेट व्हाट इज डीएस बाय डीआर, पैरामेट्रिक फॉर्म, याद आ रहा है नहीं याद आ रहा है, व्हाट इज दैट 8 पाई आर, एंड व्हाट इज डीवी बाय डीएस, इट इज नथिंग बट डीवी ओवर डीआर ओवर डीएस ओवर डीआर, दैट इज ऑल, इट इज 4 पाई आर स्क्वायर डिवाइडेड बाय 8 पाई आर, दिस इज गॉन, दिस इज गॉन, इसको भी आप उसे कैंसिल कर लीजिए, ऊपर आर स्क्वायर नीचे आर, इसको भी कैंसिल कर लो, आर कितना है 2, नीचे भी एक 2 है, तो 2 बाय 2, व्हाट इज द आंसर, द आंसर इज 1। डिफरेंशिएशन में तुम्हारे लिए चैलेंजेस ज्यादा नहीं आएंगे, व्हेन यू आर सॉल्विंग एंड यू आर डीलिंग विद एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स, आई एम श्योर आपको बहुत, आपने बहुत अच्छे अच्छे फंक्शन को डिफरेंशिएट किया है, अब तुम्हें कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन यहाँ नहीं मिलेंगे, यहाँ जो तुम्हारे लिए चैलेंज होगा वो ये होगा कि तुम उनके बीच के रिलेशन को सही तरीके से समझो, जो लैंग्वेज दे रखी है उसको इक्वेशन में कन्वर्ट करो, क्वेश्चन की डिमांड को समझो। अभी इन्होंने क्या बोला, वॉल्यूम, ठीक है तुम्हें वॉल्यूम पता है, टीचर ने बता दिया, विद रिस्पेक्ट टू सर्फेस एरिया, ठीक है ये भी तुम्हें मालूम है, राइट, अब क्या करना है, डिफरेंशिएट व्हाट इज द चेंज इन वॉल्यूम विद रिस्पेक्ट टू सर्फेस एरिया, मतलब हम अपने कैलकुलस मैथमेटिकल दिमाग से क्या समझ रहे हैं, दे वॉन्ट टू नो व्हाट इज डीवी बाई डीएस, हाउ डू वी डू दैट, we get what is dv by dr, we get what is ds by dr, and then we take the ratios to get the final answer. Is it okay children, can you raise hand so that I can proceed ahead, can you raise hand fast, theek hai, pehli class thi, maine bilkul basic level pe tumhare sath sari discussion ki hai, theek hai, okay wonderful, that's wonderful, let's see, now this is exercise 13.1, right, you have some basic questions here, aaiye dekhte hain kuch examples lete hain randomly, 1, 4 kuch starting se le lete hain aur kuch aage kahin aur se le lenge, let's say 6 and 8, theek hai, zyada questions nahi hai, main aapse ye ummeed karunga bas 10 questions hai is exercise mein, to main aapse aaj ki class ke baad ye assume expect karunga ki exercise 13.1 se pehle jitne bhi solved examples hain agar aap sare kar le bahut badhiya, otherwise ncrt प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और एग्जाम्पलर, आपको पता ही है मेरा तकिया कलाम क्या है, राइट, मैं आपसे क्या उम्मीद रखता हूँ ये तो मैं अभी तक आपको 100 बार बता चुका हूँ, एटलीस्ट ये सारे क्वेश्चंस चाहिए सॉल्व एक्सरसाइजेस में, सॉल्व क्वेश्चंस में है या फिर ये एक्सरसाइज में है, ये तो बिल्कुल भी नहीं छूटने चाहिए, तो आई एक्सपेक्ट की 13.1 तक के सॉल्व एग्जाम्पल्स प्लस ये वाले मार्क सारे आप अटेम्प्ट कर लेंगे और जो भी डाउट है यू विल ब्रिंग इट टू माई नोटिस, दैट इज व्हाट आई एक्सपेक्ट फ्रॉम यू आफ्टर टुडेज क्लास, so let me help you with some examples so that you face less difficulty although you are in a state to go with any question, theek hai, aap itna taiyar ho chuke fir bhi aaiye main ek do questions zarur se aapko batata hu, question number 1 dekhte hain, basic question hai, find the rate of change of surface area of a cylinder, okay aap dekho ye sab cheeze hame ab pata lag gayi hai na, surface area of a cylinder kitna hota hai, jab kabhi bhi ab dekho yahan pe inhone mention kiya total surface area, to kya total surface area ka formula hame aata hai kya, chalo total surface area ko main s keh leta hu, hamesha na ek variable le liya karo, to total surface area kitna hota hai, it is 2 pi r r plus h, correct, halanki main ye bhi suggest karunga specially jab aap school ya board ke paper mein ho to aap diagram zarur se banaya karo, is tarah ke questions mein diagram ke bhi marks hote hain beta, right, aap agar kisi bhi cbse ise ki marking scheme check karoge to diagram ke bhi marks hote hain, theek hai, to jab koi bhi aisa koi question aata hai to fatafat se uski diagram zarur bana liya karo, theek hai, be in the habit of doing all that, theek hai, और जो भी चीज जो भी वेरिएबल्स मेंशन्ड है उसको लिख दो, जैसे रेडियस आर मेंशन्ड है, हाइट एच मेंशन्ड है, तो आप उसको एक डायग्राम में इस तरीके से रफ डायग्राम आप ड्रॉ कर लिया करो, एंड ट्राई एंड यूज पेंसिल फॉर द डायग्राम, ठीक है, ये सब हैबिट्स अभी से डेवलप करने की कोशिश करो, ओके, ऑफ रेडियस आर एंड हाइट एच व्हेन द रेडियस वेरीज, नाउ इन्होंने क्या रखा है कि व्हाट वेरीज, द रेडियस वेरीज, ठीक है, अब क्योंकि रेडियस वेरीज तो व्हाट अबाउट द हाइट, सर्टेनली इट विल नॉट वेरी, बहुत क्लियरली वो हमेशा मेंशन करेंगे, मतलब हाइट यहाँ पे क्या है, इट इज कॉन्स्टेंट, ठीक है, इन्होंने क्या बोला ध्यान से देखो, व्हाट इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ टोटल सरफेस एरिया ऑफ अ सिलेंडर ऑफ रेडियस आर व्हेन द रेडियस वेरीज, जब ये रेडियस वेरीज कह रहे हैं मतलब तुम्हें क्या कैलकुलेट करने को कह रहे हैं बेटा, तुमसे कह रहे हैं कैलकुलेट करके बताओ व्हाट इज डी एस बाई डी आर, राइट, नाउ एज एच इज अ कॉन्स्टेंट एज पर द क्वेश्चन, राइट, एंड आर इज वेरिंग, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, आप स्ट्रेट अवे इसको विद रिस्पेक्ट टू आर डिफरेंशिएट कर देंगे, दैट इज ऑल, ठीक है, अक्षित योर हैंड इज अप, इफ यू वांट टू आस्क समथिंग यू कैन, पूछ लो बेटा कुछ भी अगर पूछना है अक्षित तो पूछ लो, ओके,
इट इज 2 पाई आर एच. मैं राइट मैंने एक्चुअली अभी इसको डिफरेंशिएट नहीं किया, मैंने पहले इसमें 2 पाई आर से इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, तो मैं इसका डी बाई डी आर अब कैलकुलेट कर लेता हूँ, विच इजिली इज 4 पाई आर प्लस 2 पाई एच, दैट इज ऑल. ठीक है, मल्टीप्लीकेशन रूल भी आप लगा सकते थे, है ना, आप पहले इसको यू लेते इसको वी लेते, बट मुझे लगा सिंपल सा मल्टीप्लीकेशन ऐसे करके फिर डिफरेंश करो ज्यादा अच्छा. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 1 इज एक्सट्रीमली सिंपल एंड आई होप देयर इज नो कंफ्यूजन अबाउट इट. इफ यू जस्ट राइट दिस एंड इफ यू ड्रॉ द डायग्राम, तो मेरे ख्याल से ये 2 मार्क्स का क्वेश्चन होना चाहिए और 2 मार्क्स में आसानी से मिल जाएंगे. ठीक है, इसमें से हाई वेटेज क्वेश्चन ज्यादा आते हैं जिसकी तरफ हम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं. ओके, सो लेट मी कम टू क्वेश्चन नंबर 4. आई होप इट्स ओके, राइट, नन ऑफ यू इज आस्किंग एनी क्वेश्चन, सो आई होप दैट्स ओके, बहुत ईजी है, कोई परेशानी नहीं होगी आपको. आइए देखते हैं क्या है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन. फाइंड द रेट ऑफ चेंज ऑफ द एरिया ऑफ अ सर्कुलर डिस्क विद रिस्पेक्ट टू इट्स सर्कमफेरेंस. नाउ थोड़ा सा ध्यान से देखना है तुम्हें, राइट, एरिया बताना है विद रिस्पेक्ट टू सर्कमफेरेंस बताना है. ठीक है, और ये कौन सा डिस्क है? सर्कुलर डिस्क है. क्या सर्कल के लिए तुम्हें सारे फॉर्मूले आते हैं? बिल्कुल आते हैं. कितना होता है एरिया भाई? एरिया इज पाई आर स्क्वायर एंड सर्कमफेरेंस इज 2 पाई आर. What are they asking? They're asking you to find the rate of change of area with respect to the circumference. That is what they're asking. क्या करोगे बेटा? dA by dr करोगे. समझ रहे हो ना भाई? ठीक है? और इन्होंने एक बात और कह रखी है, when the radius is 3 centimeter. ठीक है, वो देखेंगे बाद में. अभी देखते हैं क्या आ रहा है हमारे पास. तो ये मेरे पास आ गया बेटा 2 pi r. dA by dr is 2 pi r. And what is dc by dr? Circumference with respect to radius. मैंने differentiate किया. It is coming out to be constant 2 pi. So when you take this, right, certainly आप ये लिखेंगे, मैं बार बार तुम्हें ये बताता हूँ, dA by dr और dC by dr, ये सब चीज़ें लिखने की हैबिट रखो. 2 pi कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या? r. अगर ये r बच गया तो r तुम्हें कितना r is equal to 3 बताना है, तो what is the answer? It is 3. So at what speed the area is changing with respect to the circumference? It is 3 centimeter. यहाँ पे मैं सेंटीमीटर जरूर से लिखूंगा, इसलिए क्योंकि ये पता है ये तुम्हारे पास एल स्क्वायर है और ये एल है, तो इस रिस्पेक्ट में जब भी चेंज करेंगे तो ये क्या बचेगा? सेंटीमीटर ही बचेगा. इज इट ओके चिल्ड्रेन? कैन यू शो मी योर हैंड्स अप इफ दैट इज फाइन? इफ दैट इज फाइन कैन यू शो मी योर हैंड्स अप? राइट, ध्रुव समझ में आ रहा है ना? ठीक है, यस सर. ओके, तो हाथ ऊपर क्यों नहीं कर रहे? चलो ध्यान दो, नेक्स्ट क्वेश्चन. फटाफट से 2 और क्वेश्चन बताता हूँ, सो दैट यू हैव वेरी लेस डिफिकल्टी. ठीक है, जितनी बातें तुम्हें अभी तक मैंने बता दी है, तुम उसके बेस पे कोई भी क्वेश्चन फिलहाल ट्राई कर सकते हो. ठीक है, कोई ज्यादा परेशानी तुम्हें नहीं आएगी, थोड़ी बहुत आती है तो उसके लिए मैं हुई हूँ, परेशान होने की जरूरत ही नहीं है. आइए 6th क्वेश्चन देखते हैं. फाइंड द रेट ऑफ चेंज ऑफ एरिया ऑफ अ सर्कल विद रिस्पेक्ट टू इट्स रेडियस. मतलब क्या निकालना है तुम्हें? सर्कल विद रिस्पेक्ट टू इट्स एरिया रेडियस. दिस इज द एरिया ऑफ द सर्कल, राइट, और तुम्हें इन्होंने क्या बोला निकालने को? फाइंड द रेट ऑफ चेंज ऑफ एरिया विद रिस्पेक्ट टू इट्स रेडियस. मतलब करना क्या है यार? 2 पाई आर. सो इजी क्वेश्चंस, नो, एक्सट्रीमली इजी क्वेश्चंस, राइट, विद रिस्पेक्ट टू इट्स रेडियस व्हेन द रेडियस इज 5 सेंटीमीटर. व्हाट इज गोइंग टू बी द आंसर बच्चों? इट इज गोइंग टू बी 10 पाई और यूनिट में क्या लिखोगे? सेंटीमीटर. ठीक है ना, वेरी वेरी इजी क्वेश्चन. बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चंस मिल रहे हैं, बट तुम इसको फॉर ग्रांटेड मत लेना. अभी जैसे जैसे आगे बढ़ोगे तुम्हें बहुत अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे. एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स, मैंने कहा ना दिमाग की बत्ती जलने वाला टॉपिक है, अभी मिलेंगे अच्छे क्वेश्चन. मैंने तुम्हें जो एक दो एग्जांपल्स इनिशियली कराए थे वो इससे बेहतर थे. ठीक है, चलो देखो ये भी देखते हैं फिलहाल क्या दे रखा है. द टोटल कॉस्ट सी एक्स एसोसिएटेड विद द प्रोडक्शन ऑफ एक्स यूनिट्स ऑफ एन आइटम इज गिवन बाय दिस इक्वेशन. ठीक है, ठीक है, और ये x की इन्होंने दे रखी है कि x यूनिट्स, जितने भी यूनिट प्रोड्यूस हो रहे हैं दैट इज x. ओके, फाइंड द मार्जिनल कॉस्ट व्हेन 17 यूनिट्स आर प्रोड्यूस्ड. अब देखो मार्जिनल कॉस्ट की डेफिनेशन यहाँ पे तुम्हें पता होनी चाहिए. ठीक है, मार्जिनल कॉस्ट ये होता है बेटा कि अगर तुम्हारे पास कोई भी फंक्शन है, राइट, सी एक्स, कोई भी एक फंक्शन है, वॉट एवर इट इज, ठीक है, तो मार्जिनल कॉस्ट क्या होती है? जब आप इस फंक्शन को, ये सी एक्स को, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू एक्स जब आप डिफरेंशिएट करते हैं और एक्स इज इक्वल टू, जैसे यहाँ पे आपको 17 यूनिट्स के लिए कैलकुलेट करना है, तो ये जो चीज आती है ना इसी को मार्जिनल कॉस्ट कहते हैं. ठीक है, तो ये सब चीजें है, तो क्वेश्चन बहुत इजी, बट ये टर्म्स के अगर आपको डेफिनेशंस नहीं पता है, इसकी एप्लीकेशन नहीं पता है, तो आप थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस कर सकते थे. सो आई होप द रेस्ट ऑफ द पार्ट इज एक्सट्रीमली इजी फॉर यू. मैं इसमें फटाफट से इसको डिफरेंशिएट करता हूँ, राइट, d
डी सी ओवर डी एक्स करता हूँ, देखते हैं कितना आ रहा है। ये 3 टाइम्स हो जाएगा बेटा, तो ये हो जाएगा आपका 0.021 एक्स स्क्वायर माइनस 0.006 एक्स प्लस 15, दैट्स ऑल राइट, द कांस्टेंट थिंग विल बी गॉन। अब यहाँ पे x इज इक्वल टू क्या रखूंगा, 17, एंड दैट विल गिव यू द आंसर। 17 रखोगे बेटा, कुछ नहीं करना है, बस कैलकुलेशन है। 17 का स्क्वायर आई थिंक 289 होता है, और यहाँ पे आपके पास 0.006 है, ये 17 से मल्टीप्लाई हो रहा है और यहाँ पे प्लस 15 है, तो यहाँ पे जो भी कैलकुलेशन करके आंसर आ रही है दैट इज योर आंसर। इज इट ओके बच्चों, बात समझ में आ रही है सभी को? सर कैन वी अटेम्प्ट बोथ एक्सरसाइज फर्स्ट एंड सेकेंड? यस यू कैन अटेम्प्ट बोथ एक्सरसाइज राइट, आप दोनों एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, ये तो बड़ी अच्छी बात है। जब इस तरह के क्वेश्चंस तुम पूछते हो ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है राइट, आई लव सच क्वेश्चंस व्हेन यू आस्क मी टू कि हाँ सर और मेहनत कर लें, ये तो नेकी और पूछ पूछ वाली बात हो गई एक टीचर के लिए राइट। जब बच्चा कहता है सर और क्वेश्चंस दो, और क्वेश्चंस कराओ, और क्वेश्चंस हम कर लें, तो ये सब बातें जो हैं ये तो एक टीचर के लिए बहुत अच्छी चीज़ें होती हैं। अब देखो इन सब क्वेश्चंस में क्या करना है, तुम्हें मार्जिनल कॉस्ट निकालना है, मार्जिनल रेवेन्यू मतलब कि क्या होगा, ये रेवेन्यू है तो विद रिस्पेक्ट टू एक्स को डिफरेंशिएट कर देना, यू विल गेट द मार्जिनल रेवेन्यू। सिमिलरली अगले क्वेश्चन में तुम्हें फिर से मार्जिनल रेवेन्यू निकालना है, तो रेवेन्यू की फंक्शन दे रखी होगी, ये देखो रेवेन्यू की फंक्शन दे रखी है, विद रिस्पेक्ट टू एक्स डिफरेंशिएट करोगे तो उसको क्या बोलेंगे, मार्जिनल रेवेन्यू बोलेंगे। ठीक है बच्चों, आज मैंने सेकंड एक्सरसाइज, हालांकि तुम्हें मैंने बेसिक्स बता दिए हैं राइट, यू आर सर्टेनली गुड टू स्टार्ट विद सेकंड एक्सरसाइज एज वेल, लेकिन हाँ उसको मैंने स्कैन नहीं किया, आई एम सॉरी। ठीक है, तो कल की क्लास में मैं फिर उसकी स्कैन कॉपी भी रखूंगा, तो वो क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेंगे, कोई इशू नहीं है। इज इट ओके एवरीवन? ठीक है, सो